क्या आप जानते हैं कि पेट्रोल इंजन में इंजन मिसफायरिंग किन किन कारण से होते हैं? देखो इसके 5 बड़े कारण है। सबसे पहला कारण है इग्निशन सिस्टम में फॉल्ट आ जाना, और दूसरा कारण है फ्यूल इंजेक्शन सिस्टम में फॉल्ट आना, या फिर इंजेक्टर हो सकते हैं या फिर वोल्टेज के इश्यू हो सकते हैं, और तीसरा कारण है टाइमिंग का रॉन्ग होना, या फिर टाइमिंग बेल्ट स्लिप हो सकते हैं, या फिर टाइमिंग चेंज भी स्लिप हो सकते हैं, और चौथा कारण है सेंसर में प्रॉब्लम आना, या फिर मास सेंसर हो या फिर ऑक्सीजन सेंसर हो या फिर और भी कोई सेंसर हो, इनमें गड़बड़ी आने की वजह से इंजन मिसफायरिंग करती है। और पांचवा कारण है इंजन का कंप्रेशन प्रेशर लो हो जाना। ये 5 बड़े कारण है इंजन में मिसफायरिंग होने के। तो अगर आप जानना चाहते हो कि इन कारण को कैसे पता करें कि फॉल्ट कहां पे है और कैसे ठीक करें, ये वाला वीडियो का लिंक मैंने डाल दिया, इसमें डिटेल से बताया, इसको आप जाकर के देख सकते हो।